أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد سب کے در صلی اللہ وعلى آل محمد ما صلیت على ابراہیم وعلى آل ابراہیم انکا حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد املا باجنا بخششاں اون میاں املا باجنا رب رحمان ملدا املا باجنا مرتبے ہون اچے املا باجنا مومنا شان ملدا الگ آیا سلال و حجن نو تیر کولیاں دے کانو لا بیٹھا تینو حکم کستوری خریدنے دا تیر ہنگ جوین دے لا بیٹھا اس شاعت آئی کی جواب دیسی جدی رقم نورے تمینا بیٹھا معزز سامعین حضرات صدر محفل زیواکار علماء کرام اور میرے بہت ہی پیارے دوست جناب رانا مجاہد صاحب رانا کاشف صاحب اور ان کے رفاقات دوست احباب بڑی محبت کر دینے کراچی جائیے ਇੰਝ ਹੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ ਹੀ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਪਿੰਡ ਹੋ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਇਤਵਾਰ ਨੂੰ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਨਾ ਮਗਰਬ ਵਾਲੇ ਜਲਸਾ 68 ਮੋੜ ਅਤੇ ਇਸ਼ਾ ਵਾਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਵਾਂਗਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੈਂ ਗੁਜਰਾਂ ਵਾਲੇ ਪਹੁੰਚਣਾ ਸੀ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਤਵਾਰ ਨੂੰ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਾਂ ਦਰਸ ਕਰਾਂਗੇ ਆਉਂਦੇ ਸੀ 5-6 ਫਰਵਰੀ ਤੱਕ ਰਹਿਣਾ ਅਤੇ ਪਹਿਲੋਂ ਹੀ ਆ ਗਏ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾ ਜਿਤਨੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਏ ਅੱਲਾ ਕਬਰਾਂ ਜੰਨਤ ਦਾ ਭਾਗ ਬਣਾਏ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ ਅੱਲਾ ਖਾਤਮਾ ਬਿਲ ਖੈਰ ਫਰਮਾਏ ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਜਿੰਨੇ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਏ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਜੰਨਤ ਦਾ ਭਾਗ ਬਣਾਏ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ ਅੱਲਾ ਇਸ ਘਰ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦੇਣ ਦੀ ਬਰਕਤ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਲੜੀਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਘਰ ਦਾ ਖਾਦਮ ਬਣਾਏ ਔਰ ਜੋ ਸ਼ਹਦਾ ਦੇ ਵਾਰਸ ਨੇ ਅੱਲਾ ਉਹ ਪਾਕ ਖੂਨ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਔਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਕੜੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੀਨ ਵਾਸਤੇ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਕੋਲ ਨਾਲ ਇੱਕ ਜਨਾਜ਼ਾ ਆਇਆ ਅਤੇ ਆਪ ਦੀ ਆਦਤ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਪੁੱਛਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਇਹਦੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨੇਕੀ ਯਾਦ ਬੇਟਾ ਧਿਆਨ ਕਰ ਬੱਚੇ ਸਿੱਧਾ
ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਦੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨੇਕੀ ਯਾਦ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਬੁਰਾਈਆਂ ਹੀ ਯਾਦ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਨਾ। ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਤੋਂ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਖੂਬੀ ਪੁੱਛਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵਲਾ ਤਜੱਸਸੂ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਜ਼ਾਤੀ ਮਾਮਲਾਤ ਦੀ ਟੋਹ ਰੱਖਣੀ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ। ਵਲਾ ਤਵਾਗਜ਼ੂ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਬੁਕਸ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ। ਅੱਲਾ ਵਲਾ ਤਹਾਸਦੂ, ਫਰਮਾਇਆ ਹਸਦ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਅਸਾਂ ਭੂਰੇ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਵੀ ਮਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀਆਂ ਬੁਰਾਈਆਂ ਬਿਆਨ ਕਰਨੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ, ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ, ਗਲੀਆਂ 'ਚ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਆਨੇ ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਹ ਦੇਖਣੋਂ ਕੀ ਥੁੜਿਆ ਸੀ ਚੱਲਿਆ, ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਕਿਹੜੀ ਅਦਾ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਤਰਾਜ਼ੂ ਰੱਖਿਆ, ਇੱਕ ਪਰਲੇ 'ਚ ਨੇਕੀਆਂ ਰੱਖਣੀਆਂ, ਇੱਕ ਪਰਲੇ 'ਚ ਗੁਨਾਹ ਰੱਖਣੇ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹਦਾ ਨੇਕੀਆਂ ਵਾਲਾ ਪਰਲਾ ਭਾਰੀ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਗੁਨਾਹ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਗੁਨਾਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੌਲਾ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਨੇਕੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਨੇਕੀ ਵਜ਼ਨੀ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਨਾ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਖਾਬ 'ਚ ਵੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੀ ਮਾਮਲਾ ਕੀਤਾ, ਤੇਰੇ ਵਰਗਾ ਤਾਂ ਪੂਰੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਵੱਧ ਖਲਾਕ ਬੰਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਸਾਰਾ ਪਿੰਡ ਹੀ ਤੰਗ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ ਵੀਰਾ, ਜੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਵੱਧ ਖਲਾਕੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਦੋਜ਼ਕ ਦਿੰਦਾ ਨਾ, ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਦੋਜ਼ਕੀ ਪੂਰੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਜੰਨਤ ਦੇ ਤੀ। ਉਹਨੇ ਹੱਕ ਕਿਵੇਂ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਨੇਕੀਆਂ ਤੋਲੀਆਂ, ਮੇਰੀ ਬਦ ਖਲਾਕੀ ਘੱਟ ਗਈ, ਮੇਰੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ ਵੱਧ ਗਈਆਂ। ਅੱਲਾ ਕਿੱਡਾ ਗਫੂਰੋ ਰਹੀਮ ਹੈ। ਜੇ ਅੱਲਾ ਬੰਦੇ ਵਾਲਾ ਕਾਨੂੰਨ ਅਪਣਾਉਂਦਾ ਨਾ ਕਿ ਖਡਾਏ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਰਵਾਏ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਸਮੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਜੰਨਤ 'ਚ ਜਾਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੈਸਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਨੇਕੀਆਂ ਅਲੱਗ ਰੱਖੀਆਂ ਅਤੇ ਗੁਨਾਹ। ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ, ਵਮ ਤਾਜ਼ੁਲ ਯੌਮਾ ਅਯੂ ਹਲ ਮੁਜਰਿਮੂਨ। ਅੱਲਾ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਖਰਾ ਖਰਾ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਖੋਟਾ ਖੋਟਾ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਦੁੱਧ ਦਾ ਦੁੱਧ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਪਾਣੀ ਦਾ ਪਾਣੀ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਕਿਉਂ ਵੀ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਰੱਖਿਆ ਹੋਵੇ ਉਹ ਜਿੱਡਾ ਮਰਜ਼ੀ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰ ਦੇ, ਗਲਾਸ ਤੋੜ ਦੇਵੇ, ਪਲੇਟ ਤੋੜ ਦੇਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਬੰਦੇ ਘਰੋਂ ਨਹੀਂ ਕੱਢਦੇ, ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਕੱਢਦੇ, ਆਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਯਾਰ ਇਹ ਕੰਮ ਵੀ ਤਾਂ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਜੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਕੋਈ ਗੱਲ। ਡਰਾਈਵਰ ਕੋਲੋਂ ਗੱਡੀ ਵੱਜੇ ਮਾਲਕ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਰੋਜ਼ ਚਲਾਉਣੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦਿਨ 'ਤੇ ਵੱਜਣੀ ਹੁੰਦੀ, ਅਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ। ਅਤੇ ਜੇ ਡਰਾਈਵਰਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਭਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਡੀ ਚਲਾਏਗਾ? ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਅਤੇ ਗੱਡੀ ਕਿਹਨੇ ਚਲਾਉਣੀ? ਅਤੇ ਫਿਰ ਤਾਂ ਮੀਰਾਂ ਨੂੰ ਗੱਡੀ ਆਪ ਚਲਾਉਣੀ ਪੈਣੀ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਮਾਲਕ ਜਦੋਂ ਨੁਕਸਾਨ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਖੂਬੀ ਵੇਖ ਕੇ ਕਰਦਾ, ਉਹਦੀ ਸਿਫਤ ਵੇਖ ਕੇ ਕਰਦਾ। ਅੱਜ ਕਿਤਨੇ ਤੁਸੀਂ ਗਾਉਂ 'ਚ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵਗਦੇ ਢੱਗੇ ਦੀ ਪਛਾੜੀ ਸਹਿਣੀ ਪੈਂਦੀ। ਹਾਂਜੀ, ਵਗਦਾ ਢੱਗਾ ਛੜ ਮਾਰੇ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਸਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਦੁੱਧ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਮੱਝ ਪੂਛਲ ਮਾਰੇ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਸਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਪੂਛਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵੱਢਦੇ, ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਬੰਨ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਗੰਢ, ਫਿਰ ਦੁੱਧ ਚੋਂਦੇ ਨੇ। ਕਈ ਵਾਰ ਲੱਤ ਮਾਰੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਜਨਾਬੇ ਵਾਲਾ ਰੱਸੇ ਨਾਲ ਬੰਨ ਦਿੰਦੇ। ਬੋਲੋ, ਉਹਨੂੰ ਮੱਝ ਨੂੰ ਘਰੋਂ ਕੱਢ ਦੇ, ਕਦੀ ਭੱਜੇ ਅਤੇ ਪੱਠੇ ਫਿਰ ਵੀ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਕਈ ਮੱਝਾਂ ਭੱਜ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਨਾ, ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਪੱਠੇ ਰੋਜ਼ ਪਾਉਂਦੇ। ਅਤੇ ਲਿੱਸੀ ਬੱਕਰੀ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਜਾੜਾ ਬਹੁਤਾ ਕਰਦੀ, ਦੁੱਧ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ, ਅਤੇ ਮਾਲਕ ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਬਹੁਤਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ, ਕਦੀ ਤਾਂ ਇੱਜੜ ਨਾਲ ਰਲੀ ਜਾਵੇਗੀ ਨਾ, ਕਦੀ ਤਾਂ ਇੱਜੜ ਨਾਲ। ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਛੱਡ ਯਾਰ ਯਾਰ ਦਾ ਭੂਆ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਰੋਗੀ, ਜਿਹੜੀ ਬੱਕਰੀ ਇੱਜੜੋਂ ਵਿਛੜੇ ਤੇ ਉਹ ਬਗਿਆੜਾ ਜੋਗੀ। ਇੱਜੜ ਨਾ ਰਵੇ ਬੱਕਰੀ ਲਿੱਸੀ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਬਗਿਆੜ ਖਾਂਦੇ, ਅਤੇ ਜੇ ਫਿੱਟੀ ਬੱਕਰੀ ਇੱਜੜ ਨਾਲੋਂ ਵੱਖਰੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਬਗਿਆੜ ਛੱਡ ਦੇ। ਅੱਲਾ ਆਂਦਾ ਹੈ ਅਵਾਰਾ ਨਾ ਹੋਵੀਂ, ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਆ ਜਾਈ, ਲਿੱਸਾ ਵੀ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਾਂਗਾ, ਪਰ ਆਵੀਂ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ। ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਨਕਲ ਮਾਰੀ,
मुस्तफा दी अदा ते चली पिछे रह जावे कमी रह जाए। मैं कमी नहीं वेखांगा, ये वेखांगा डंडी तैयार वाली है ना। चलो पूरा नहीं चलिया, बोलो बंदा कामल हो सकता, बंदा कामल हो सकता। इको एक कायनात चस्ती है जिन्हों रहबरे कामल मुहम्मद मुस्तफा कहते हैं। ला युमकिन सनाउ कमा कान हकहु बाद खुदाए बुजुर्ग कस्ती तू एक किस्सा है मुख्तसर। अल्लाह तूरे अगर कुस्ती है तो उन्हों आमना दा लाल कहते हैं, हुसैन दा नाना कहते हैं, जहरा दा बाबा कहते हैं, मुर्शिद करीम कहते हैं, इमाम अंबिया कहते हैं, सैयदुल मुरसलीन कहते हैं, उच्चियां दा उच्चा कहते हैं, स्वेटा मोबाइल दियां लाइटां बंद रखो, उच्चियां दा उच्चा कहते हैं, सुच्चियां दा सुच्चा कहते हैं, सोहणियां दा सोहणा कहते हैं, मीरां दा अमीर कहते हैं, मिलो सखियां दा सखी कहते हैं। इंज कह ला सारी दुनिया की असी बल्ले बल्ले मनने पर मेरे मुहम्मद तो थले थले मनने। सारी दुनिया उच्ची है सोहनी है शान वाली पर मुस्तफा तो थले। राहबर यहोजा लभना ही नहीं, यहोजा सोहना लभना ही नहीं, यहोजा उच्चा लभना ही नहीं, यहोजा सुच्चा लभना ही नहीं। अज किन्ने बंदे बैठे ने, एक सियाबी आया आंदा सोने हाँ मैं अपने नौकर नू किन्नी कु वारा माफ़ करा। आप प्रबंध ने जिन्नी दफा चाहना रब तेनू माफ़ कर देवे। ये नहीं कहा दो वरा करी, ये नहीं कहा तीन वरा करी। नबी पाक जैसा कोई सियाना तो नहीं ना फिर हो सकता। मौका टैम जो न जाने उखती बकादाए, जेड़ा मरज न दसे ओ तबे बकादाए, जेड़ा दिला च न वसे ओ हबे बकादाए, जेड़ा दिल च नहीं वसदा ओ कदा भी। भाई मुजाहद नहीं आया, पता नहीं कितने चले गया, हेगा कि नहीं है दिल लिया लिया उन्हें। इन्ने बंदे बैठे जे जेड़ा बंदा ताडे च सियाना बंदा बैठा है, ये गल समझ गया हैगा कि बंदे नू ओनी दफा ही बंदे नू माफ़ करना चाहिए जिन्नी दफा बंदा चाहता है कि मेरा अल्लाह मैनू माफ़। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मेरे नबी दा सियापी सी, 10 साल मुस्तफा की खिदमत की थी, खादम सी। अच्छा भी 10 साल बंदा कोर रवे, किस टाइम गुस्सा भी आता है, किस टाइम बंदा लड़ भी पैंदा, किस टाइम बंदा झिड़क भी देंदा। मगर कमली वाले की शान तो कुरबान जावा, अल्लाह ने कुरान च हज़रत साहब एवें नहीं कहा लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, कि मैं अपने नबी नु नक्शा बनाया, जे नक्शे च नुक्स होवे ते इमारत कायम नहीं रहिंदी। हर शोभे च मेरे यार नु वेखना है, मेरे नबी नु वेखना है। हुण मुस्तफा दे यार कोल ही पुछ लैने कि तू 10 साल पैगंबर को रहा है, तेरा की आलम सी मुस्तफा नाल, कदी कोई इस तरह का तेरा मंजर पेश आया कि हजूर ने तेनों झिटकिया हो, क्यों भी बच्चा बनाया हो, पुत्र बनाया हो, नौकर रखिया हो, मुलाजम रखिया हो, किस टाइम बंदा झिटक लेंदा कि नहीं? उच्ची बोलो। आ माम मस्जिद किड्डी उच्ची सीट है, मसीत वाले कई बार मौलवी ने भी झिड़क लेंगे, इस तो वड्डी तदब वाली चीज़ नहीं ना ही। पर झिड़कते इस वजह तो नहीं कि तुहीन करन ली, बस आंदे ने हज़रत साहब इंज नहीं इंज करना, बोलो इंज नहीं इंज करना। अल्लाह इहदा मतलब है कि हज़रत अनस नूं पुछिए भी तेनू नबी पा ने कदी बेटा चुप करके गुफ्तगु सुनो, चन्नो इधर मेरा चन्न इधर वे रौला नहीं पाना, गल सुनो इन थोड़ा अलहदा कर देना मेरे चन्न, इधर आ बच्चे इतें आ तू। नबी पाक दे कोल 10 साल खिदमत की है, हुण दसो भी 10 साल च कोई लम्हा तो आया ही होवे, 1 साल च 360 दिन होंगे, तो 10 साल ने तो दसो ते हैं 30, बोलो कित्थे हिसाब जांदा है। इन्ने बंदे बैठे जे हिसाब कढ़ लो, बारो 10 120 महीने बनते, तो कोई दिन तो आया ही हो कोई घड़ी।
हजरत अंस कहते हैं मैं नबी पाक नाल 10 साल खिदमत की। कहते ने एक दिन मैं सौदा लैन मंडी च गया, बाजार च गया, दुकाने गया, तो दुकाने मैं जान की बजाय मैं मुंडिया नाल खेडन लग पिया। की खेडन लग पिया? खेडा खेडन लग पिया। मैं वेख्या ना, मैं खेडन लग पिया ना, ये टाइम वादा गया वादा गया। तो मेरे नबी पिछे तुर के आन के कहने ने ओए बेटा अनस, तेनू सौदा लैन वास्ते भेजे आऊँ ते तू इत्थे खलोता वे। आंदे ने मैं जदों पिछा पौंक वेख्या ना मुस्तफा वल, ते तेरे मेरे वर्गा आउंदा ते एक रखदा, तेनू सौदा लैन कल्या ते तू इत्थे खेडदा पिया। तेरा मेरा गुस्सा किन्ना हुंदा है, बच्चा लेट हो जाए माँ कुट देंदी, वे मैं हांडी तो बैठी तू मिर्चा नहीं लियांदी। प्यो आंदा है मैं दुकान ते बहना सी ते तू आया ही नहीं, मैं कितने काम जाना सी, मेरा बेली चले गया आवेगा। गुस्सा आ जाता नबियां दे सरदार दा उसवा तेरे मेरे सामने मेरे मुस्तफा करवांदे ने, बेटा अनस तेनू सौदा लैन वास्ते भेजिया सी। मेरे नबी दी जबान कितनी मीठी है, कहंदे ने बेटा अनस तेनू सौदा लैन वास्ते भेजिया, तेनू बाजार भेजिया, तेनू दुकाने भेजिया, तेनू मुरब्बे भेजिया, तेनू खूह ते भेजिया, तेनू दुकान ते भेजिया, तेनू आड़त ते भेजिया। सौदा लैन की बजाय तू खेडन लग पिया वे, तू ग्राउंड च तकिए च तू बाजार च खेडन लग पिया वे। ते नबी पाक दा यार मेरे मुस्तफा दा गुलाम ते खादम आंदा है। मैं सोचिया जे नबी पाक चिड़कणगे अज मुस्तफा मारनगे भी, पर कहंदे ने मैं नबी पाक नू गुस्से दी हालत च जे वेख्या है ते उहदा आलम वेखो, मुस्तफा मेरे वल वेख के मुस्कुराण लग पए। अल्लाह जानदा है इत्थे बीवी रोटी लेट कर दे असी लड़ पैने, मौलवी जनाजा लेट कर दे असी बोल पैने, जुमे च 10 मिनट उत्ते हो जाने बाबे बोल पैंदे जिन्हां नूं काम ही कोई नहीं। सच्ची गल कर रहे हैं, वेली कौम वेली, घरों भी रिटायर, महकमे वालों भी रिटायर, तो मसीते तो 10 मिनट उत्ते हो जाए ना जुमे च, तो बाबे सब तो पहले मौलवी नूं कड़ी विखाउंदे ने, कहते डीगर भी नाल पढ़ावी, उन्हां दी 10 मिनटां च डीगर हो जांदी। मेरियां गल्लां हुंदियां सिद्धियां खरियां, डर ते मैनूं हुंदा कोई नहीं, सच आखिया भांबड़ मचदा ते झूठ आखिया कुछ नहीं बचदा। सच कहीए ना कौड़ जरूर हुंदी है पर उस च फायदा हुंदा है, सियाने दा आखिया ते औले दा खादा पता बाद च लगदा। पर जिथे होवे इक कमला उहनूं समझावे वेड़ा, जिथे होवे वेड़ा कमला उहनूं समझावे गेड़ा, जिन्हें लाली लोई उहनूं की कहेगा कोई। गल ते सिद्धी, गल तो उन्हू समझ आती जड़ा कवे कि यार मैं डिग डिग के जवान होना। उन्हें कहा वटिया गोल किवें होया, उन्हें कहा ठेडे खा के। बोलो किवें? ठेडे खा के। आड़िया जमीन आज तो जरखेज नहीं, मेरा दादा बीजती असी अमृतसरों आए, अमृतसर दे असी, तो कहना मैंने पटवारी कहना जमीन पुआला, मैं उन्होंने कहा भाई रहन दे मामला कितों तारना, ये जमीन जरखेज नहीं सन, मामले तारन लोगों को पैसे नहीं सी होंगे। अरे तुम किले सामभ के बैठे थे दादे की कबर तो भी नहीं ना कभी गए। हाँ जी जे तुम किले बनाने पैदे तो लग पता जाता, ताडे वड्डियां को मुरब्बे सी उन्होंने बालों को हो गए किले, अगर उन्होंने बालों को आ गए मरले, हुण ताडे बालों को गां ने तरले, ढाई ढाई मरले तरले ही ने ना, पांच मरले ढाई मरले तीन मरले चार मरले दो मरले तरले ही ने। आ दो मरले दियां ते माइया ने पाथियां वास्ते सबातड़ी बनाई हुंदी सी, पाथियां नहीं रख दियां, दो दो मरले दियां वेलियां वो च सिर्फ गोहे ही रखने, ते कपाह दियां छटियां कठियां करनियां वो रखनियां, या मक्की दे टांडे रख देने, ते या तूत छांगने ते उन्हां दियां छमकां रख देनियां कि टोकरी बनावांगे। क्यों जी इंजी सी ना, हुण दो दो मरलिया च मुंडे वसों करन दे, साढ़े लाहौर च मरले मरले च इंज तां चुकी आउंदे ने, चार मंजिलां तीन मंजिलां पांच मंजिलां। हाँ जी ते जनाब कोई हाल है, अखरदार वेख लो पिंडां च अगर किन्नी जमीन खुली हुंदी सी
लोगों के राह दो गड्डा लंघ दियाँ सी हुण पिंडाले ने इन्ना ही राह की जगह पाई जनाजा भी नहीं लंघदा सीधा। हाँ जी रामा की जगह पा ली पिंडाले अगे पिंडाले लोगों ने एडे खुले राह हुंदे सी दो गड्डा जुड़ के लंघ दियाँ सी ते हुण वेख लो हुण सारे घर च टैला लाउंदे ने ते हुक्का पीण लई थड़ा गली च बनाउंदे ता कि आउंदे जांदे वेखीए कि फलाना किहदे घर वड़दा फलाना किहदे घर वड़दा है। यह पिंडा च बहुत ही बीमारी है पिंड को परौना आ जाए सही ये सूह ला ले कितों आया है क्यों जी ये जिन्ना चिकर ओदी पूरी जम्मन परची ना ना वेख लन पिंडा वाले उन्ना चिकर रात नींद नहीं आती बंदा घलन गए पुछ के आए कौन है वेख के आ सूह लै कलमा पढ़ के दसो पिंडा च बीमारी हैगी है कि नहीं है। चलो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी के बूए नू चाती भी नहीं मारनी बैल दे के सैड ते खलोना है। सलाम ने किसी के बूए अगे खलोन की भी इजाजत नहीं दी झांकन की भी इजाजत नहीं दी तो असी जिन्ना चिर पूरी सूह ना कढ़ लीए उन्ना चिर सानू साह ही नहीं आता क्यों भी मैं पिंडां दीआं जिहड़ियां गल्लां करना है ये सानू मौलवियां नू समझाउणियां चाहीदियां कि नहीं समझाउणी चाहिए जे पिंड वालों असा नहीं समझा तो समझा कि जदों के असी पिंड वालों छुट्टी दी है ना कि बस तू मुसीते जलसा करा तेन जन्नत लभ जाएगी उदों के साढ़े जिने बंदे ने ना खराब हो गए। जुमे रात को एक मौलवी ग्राही करे ना तो कवे हजरात फलाने ने 300 रुपया दिता है पर चौधरी कबर च डिस्का ही फिरनिया ने धी दियाँ 3 कनाल रगड़िया ने तो अगले अगली जो मेरा चंदा वेख ली 300 की बजाय 150 होगा लोग तो चंदे देंदे ने बख्शाउण लई 6 कनाल जरा धीदियाँ रगड़ के मरे तो मौलवी उन्होंने 300 जन्नत दे तो उन्होंने 6 कनाल देने की की लोड़ पिंडां दे विच मौलवी गड़ाई करते अगर ये लफ्ज़ शुरू कर दें कि जिन्हें 2 कनाल धीदियाँ रगड़ियाँ जिन्हें 6 रगड़ियाँ जिहड़ा भैन की जमीन वाह के उन्होंने हिस्सा नहीं करता वह सारा हराम खाता है अल्लाह की कसमें मसीत अले कढ़न गए अल्लाह होर मसीते तेन वली बना के रखाएगा। दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के असूलों से खुशबू आ नहीं सकती ये प्लास्टिक के फूलों से। आप प्लास्टिक के फुल सूंघो हाँ जिन्हों मर्जी सियाने बंद कारी साहब संघा लो इधर संघा लो 3 बंद की गवाही पा लो खुशबू आनी ये चु वे लो पूरे मजमे च गवाही पा लो खुशबू नहीं आनी नहीं आनी खुशबू नहीं आनी। किन्ने बंदे वादा करते हो कि आ जी गल मैं हूँ दसी है हूँ ये असी पल्ले बनांगे गली च कोई आए कोई जाए असी किसी की टोह नहीं रखांगे। लै हजरा पिंड चाउन दा पहला दे काम सीधा हो गया है ना। पिंड दे विच सानू नहीं चाहिए किसे वल रखनी ना किसे वल झाती मारनी चाहिए ते ना किसे दे मामले दी ते एक पिंडा च होर बड़ी बीमारी है कि हे माड़े दा बच्चा पढ़ के अफसर लग जाए ना ते पिंड दा बंदा को मिल जाए भी तुहाडा मुंडा अफसर ओए कल ओहदी माँ उत्थे गोहे थपदी सी ते अज वड्डा जज बन गया है अपना सार फकी जाणगे भी तेरे मुंडे लड़के हुण जेल भुगताए ने ते ओह गरीब का बच्चा पढ़ के जज भी ना बने। यह बड़ी बीमारी है पिंडां च। अच्छा फिर एक होर बड़ी पिंडां च बीमारी है कि पिंड का मुंडा हाफज बन जाए ना उन्हूं माम नहीं रखना दूसरे पिंड का रखना वह भावें उहदे तों भी वड्डा गुनाहगार होवे। अपने पिंड नूं सोभा नहीं देनी अपने पिंड के बच्चे नूं नहीं कहना कि मसले ते तू कुरान सुना सिर्फ दूजे पिंड के बच्चे नूं देनी तरजीह कलमा पढ़ के स्वयं जो हो नहीं रहा तो फिर तुहाडे पिंड का बच्चा किवें दीनदार बनेगा। बेटा तवज्जो है बच्चे छोड़ो मोबाइल की लाइट बंद करके गुफ्तगू सुनो। मैं इस्लाहे मुआशरा ते अज बोलना है और मैं चाहना है जितनी देर बोला अल्लाह साढ़े दिलों के अंदर हजूर की मुहब्बत पैदा फरमा देवे। अर्ज़ करना चाह रहा अंदर ध्यान मेरे वल अंदर दे मामले दी टोए ते मैं कुरान च पढ़ा वाज़कुर फिल किताबे मरियम अजिंता बदत मिन अहलिहा मकानन शर्किया
अल्लाह पाक दा कुरान कहंदा पिया है हजरत जनाबे मरियम सदीका सलामुल्लाह अलैहा सलावातुल्लाह अलैहा एदा नाम ही मरियम है। मरियम दा माना आबेदा जाहिदा है। नामी मरियम है बानवी मरियम ही गई है। ये जनाबे इमरान दी बेटी है अल्लाह दे वली दी बेटी है। ये दी माँ भी वलिया ते बाप भी वली। अल्लाह आले इब्राहिम चो अल्लाह पाक ने दो लड़ियां चुनिया ने एक नबिया दी लड़ी ते एक वलिया दी लड़ी है। उन्हां विचों जनाबे सूरत आले इमरान पढ़ के वेख लाना। अल्लाह पाक दे कुरान ने नक्शे खिंचे ने आ सुंदरा त्यान नाल आंदे वल तुमे दी कौड़ी हुंदी असर हुंदा विच बियां जेड़ा कम मावां करदियां ओह करदियां तियां। मां पर ती पिता पर घोड़ा बहुता नहीं ते थोड़ा थोड़ा असर ते हुंदा है ना। सुन लो जरा त्यान नाल मां भी नेक प्यो भी नेक नेक सुनिया जे त्यान नाल ए बीबी मरियम नेक मां दी धी है चंगा दुध पीता है ते अक्सा पाक वक्फ वाला हा जकरिया हजरत जकरिया अलैहि सलाम दी कफालत दे अंदर है ते बीबी मरियम नूं तरबीतां भी चंगियां मिलियां ने ते वीरो जवान हुंदी पई है ते बंद कमरे च जवान हुंदी पई है जिथे गैर मर्द दा दाखला भी कोई नहीं। अज तेरियां धीआं जवान होवन तेरे भतीजे नाल बैठ के गप्पा मार देने हथां च हथ मिलाउन देने मसाफे कर देने। मैं वेख्या तेरे भनेवें तेरियां बेटियां दे कोल बह के फिल्मां ड्रामे वेंदे ने फोन ते गल्लां भी हो जांदियां है। ये मेरा फर्स्ट कज़न है ये मेरा सैकंड कज़न है ये मेरा जनाब थर्ड कज़न है। पता नहीं रिश्ते भुल गए पतरेर भुल गए मसेर भुल गए वीरा बफेरे भुल गए ममेरे भुल गए। ये कज़न वाले स्यापे तू गल पा बैठा है। आंदे ने कौवा चला हंस की चाल अपनी भी भूल गया। कुरान अंदर सूरत मरियम पढ़ सूरत आले इमरान पढ़ लई सजा कर कल उनसा। कुरान अंदर बीबियां ते बंदियां च फर्क ने। असी मुंडे नूं भी कजन कहता कुड़ी नूं भी कजन कहता। ओए तेनूं इंग्लिश सोहनी लगती कि या मुहम्मद अरबी की जबान सोहनी लगती है। तू अरबी नूं सोहना मन पंजाबी कबर तो पहले मुक जानी है हिंदी कबर तो पहले मुक जानी है बंगलादेशी जबान बंगाली कबर तो पहले मुक जानी है गुरमुखी मुक जानी है चीनी मुक जानी है मलाई मुक जानी है माँ बोली मुक जानी है। अरबी कबर च भी जाएगी जन्नत च भी जाएगी। मेरे रब की जबान अरबी नबियां दे सरदार की जबान अरबी कुरान अरबी हर बंदे की कबर च जबान अरबी होएगी। ऐसी कजन वाला लफज चुन लिया क्यों भी हर बंदा कजन कजन करन नहीं दे। पतरेर मसेर भुल ही गए पतरेर किनू कहंदे ने मसेर किनू कहंदे ने ममेरी किनू कहंदे ने फफेरी किनू कहंदे ने हाँ जी कोई कहंदा ही जेठ किनू कहंदे ने देवर किनू कहंदे ने दराणी किनू कहंदे जठानी किनू कहंदे हाँ जी ननान किनू कहंदे ने भरवैया किनू कहंदे ने साला किनू कहंदे। असी सारियां बोलियां छड़तीआं सानू अपनी माँ बोली चंगी नहीं लगती। असं कहीं सला कही नाराज़ होंगे तो जे कही ना ब्रदर इन ला फिर बड़ा फुल दे खरे किन्ने कु फुल ला दिते ने डिग्री ला दिती। अच्छा फिर एक होर बड़ा स्यापा है सानू कोई सला कवे गुस्सा आता है असी किसी कही खुश होंगे क्यों जी कलमा पढ़ के दसो इंज हो रहा कि नहीं हो रहा। वही तो अल्लाह ने रिश्ते बनाए तेर जो अल्लाह ने रिश्ते बनाए तो इस गुस्सा करन दी लोड़ की। आ कई बंदे मामा कही लड़ पैंदे लड़दे ने पिंडां च भी शहरां च वो चलिया। सब तो वड्डा रिश्ता तेरा मामे दा ही बनदा है। नबी पाक ने कहा कलमे वाली तेरी भैन है कलमे वाला तेरा भरा है। तो फिर नबी पाक ने जिहड़ा रिश्ता जोड़िया वो तो सानू गुस्सा आउंदा क्यों भी कलमे वाली भैन होवे तो वो बच्चे फिर सानू मामा कह सकते ने कि नहीं कह सकते। आ जड़ियाँ मेरी अज दियाँ गल्लां ने ना जे कदी तुसी अज तकरीर पल्ले बन ली तो इंशाल्लाह तुसी इत्थों इंशाल्लाह भांडा भर के ले जाओगे। हाँ जी आंदे ने दिन दा भुलिया शाम नूं घर आ जी उहनूं भुलिया नहीं आखी ते डुलिया बेरां दा विगड़दा।
ਢੁੱਲਿਆ ਫਿਰਾਂ ਦਾ ਵਿਗੜਦਾ ਕੁਝ। ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜੋ ਦਕਾਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਦੇਵੇ ਵਿਚਾਰਾ ਕਿਤੋਂ ਦੇਵੇ ਤੈਨੂੰ ਲਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇ ਗੋਲੇ ਵੇਚਣ ਵਾਲਾ। ਗੋਲੇ ਵੇਚਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਸਤੂਰੀ ਦੀ ਕੀ ਕਦਰ ਹੈ ਤੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਵਿੱਠਾਂ ਕੱਠੀਆਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਇੱਤਰ ਦੀ ਕੀ ਕਦਰ ਹੈ। ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਬੋਹ ਨਾਲ ਨੱਕ ਹੀ ਮਰਿਆ, ਉਹਦੇ ਜਾਣੇ ਭਾ ਵੀ ਇੱਤਰ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ। ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰੋ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਕਜ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ, ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਕਜ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ, ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਕਜ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ। ਨਾ ਮੇਰੇ ਬੱਚੋ ਜ਼ਰਾ ਸੁਣ ਲਓ ਧਿਆਨ ਨਾਲ, ਲਈ ਸਜ਼ਾ ਕਰ ਕਲ ਉਨਸਾ। ਬੀਬੀਆਂ ਅਤੇ ਬੰਦਿਆਂ 'ਚ ਫਰਕ ਬੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ। ਇਹ ਵਲੀਆਂ ਦੀ ਧੀ ਏ, ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਘਰ 'ਚ ਪਲਦੀ ਪਈ ਏ। ਵਕਫਾਲਾ ਹਾਂ ਜ਼ਕਰੀਆ, ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ਕਰੀਆ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੇ ਕਫਾਲਤ 'ਚ ਪਲਦੀ ਪਈ ਏ। ਨਾ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਜ਼ਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ, ਇਹ ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਬੇਟੀ ਏ, ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਘਰ 'ਚ ਪਲਦੀ ਪਈ ਏ ਅਤੇ ਬੰਦ ਹੁਜਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਅਤੇ ਜਨਾਬੇ ਜ਼ਕਰੀਆ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੀ ਕਫਾਲਤ 'ਚ ਪਲਦੀ ਪਈ ਏ। ਅਤੇ ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਰੱਬੇ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਜਬਰੀਲ ਜ਼ਰਾ ਵੇਖ ਕੇ ਆਉਣਾ, ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਬੱਚੇ, ਜਬਰੀਲ ਜ਼ਰਾ ਵੇਖ ਕੇ ਆਉਣਾ। ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਮੇਰੀ ਇਹ ਭੈਣੇ, ਤੂੰ ਵੀ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ ਮੇਰੇ ਵੀਰਾ, ਤੂੰ ਵੀ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ। ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਅਮਲ ਨੇ ਜੇ ਸਮਝ ਆ ਜਾਵੇ। ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਵੀ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਣ, ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਵੀ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਣ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੇਰੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਨਾ। ਮੇਰੇ ਆ ਸੋਹਣਿਆ ਵੀਰਾ, ਗੱਲਾਂ ਬੜੀਆਂ ਈਮਾਨ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ, ਜੇ ਪੱਲੇ ਬਣ ਲੈ ਤੇ ਬੇੜਾ ਪਾਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਨੇ। ਜਨਾਬੇ ਮਰੀਮ ਸਦੀਕਾ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਏ, ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ, ਔਰਤ ਇਕੱਲੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮਰਦ ਬਗਾਨਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਨਾ ਪਵੇ। ਬਗਾਨਾ ਮਰਦ ਇਕੱਲਾ ਕਮਰੇ 'ਚ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਕੋਈ ਬੀਬੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਇਕੱਲੀ ਨਾ ਪਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੀਜਾ ਵਿੱਚ ਸ਼ੈਤਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ। ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਜ਼ਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਏ, ਉਹ ਜਿੱਡਾ ਮਰਜ਼ੀ ਇਮਾਨਦਾਰ ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ, ਬਗਾਨੀ ਗੈਰ ਮਹਿਰਮ ਔਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੈਠ ਸਕਦਾ। ਸੁਣ ਜ਼ਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾ ਵੀਰਾ, ਕਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਲਿਆਂ ਨਹੀਂ ਬੈਠ ਸਕਦਾ ਨਾ। ਅਤੇ ਮੋਬਾਈਲ ਦਾ ਦੌਰ ਹੀ, ਇਹ ਫਿਤਨੇ ਦਾ ਦੌਰ ਹੀ, ਜੇ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਤੱਜਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਦਾ ਵੀ ਪੁੱਤਰ ਹੋਵੇਂ, ਆਪ ਵੀ ਤੱਜਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਹੋਵੇਂ, ਇਹ ਕੈਮਰਾ ਤਸਵੀਰ ਲਾਉਂਦਾ ਹੀ ਤੂੰ ਸਿਰ 'ਤੇ ਪਿਆਰ ਭਾਵੇਂ ਧੀ ਸਮਝ ਕੇ ਦੇ। ਕੈਮਰੇ ਵਾਲਿਆਂ ਕਈ ਕੁਛ ਲਿਖ ਦੇਣ, ਬੋਲੋ ਕੈਮਰੇ ਵਾਲਿਆਂ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਲਿਖ ਦੇਣ। ਇਸ਼ਤਾਨੀ ਚਰਖਾ ਹੈ ਨਾ, ਤਸਵੀਰ ਦੇ ਦੋਵੇਂ ਰੁੱਖ ਨਾ ਜੀ ਲਿਖਦਾ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾ। ਆ ਜਾਓ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆ ਜਾਓ। ਅੱਲਾ ਜਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜ਼ਰਾ ਧਿਆਨ ਮੇਰੇ ਵੱਲ, ਇਮਾਮ ਅੰਬੀਆ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ, ਇਹ ਭਾਈ ਮੁਜਾਹਦ ਹੀ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਲੈ ਆਇਆ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਂਝ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਲਵੇ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਰ 'ਚ ਬਰਕਤ ਫਰਮਾਏ। ਇੰਨੇ ਬੈਠੇ ਜੇ ਪਿੰਡਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਜ਼ਰਾ ਸਮਝਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਏ। ਨਾਸਰ ਮਦਨੀ ਨੇ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਜਿੰਨੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਏ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦੀ ਕਰਨੀ ਏ ਅਤੇ ਸਮਝਾ ਕੇ ਕਰਨੀ ਏ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਾਜ਼ 'ਚ ਗੱਲ ਸਮਝਾ ਜਾਣਾ ਏ। ਅੱਜ ਤੇਰੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਆਇਆ ਅਤੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣਿਆ ਜੇਣਾ। ਬੀਬੀ ਮਰੀਮ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ ਮਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਵਕਫ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਏ, ਤੇ ਬਾਬਾ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਿਆ ਏ। ਰੋਂਦੇ ਆ ਵੇਖ ਸ਼ਰੀਕ ਵੀ ਬੂਵੇ, ਢੋ ਲੈਂਦੇ ਬਿਨ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਕਾਵੀ ਟੁਕੜੇ ਖੋ ਲੈਂਦੇ। ਰੋਂਦੇ ਆ ਵੇਖ ਸ਼ਰੀਕ ਵੀ ਬੂਵੇ, ਢੋ ਲੈਂਦੇ ਬਿਨ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਕਾਵੀ ਟੁਕੜੇ ਆਪਣੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਵਾਲੀ ਥਾਂ ਕੋਈ ਲੈਂਦਾ ਨਹੀਂ।
पितले मनुते हर कोई पुत्रा कह लेंदे फटे पुराने कपड़े तन ते पौंदीए भुखिया रह के लोक पुत्र जांदीए फटे पुराने कपड़े तन ते पौंदीए भुखिया रह के लोक पुत्र जांदीए वधी कटी जे मिल जावे ते खांदीए बादशाह वाले लाड लोक लड़ांदीए ठंडे सालन लोको खाने पै जांदे मापे जद कबरी डेरे ला लेंदे तत्ते सालन फिर करन वाला कोई लभदा नहीं मावां को कोई पुत दे नखरे चकदा नहीं रोंदे हां वेख शरीक वी बुवे ढोले दे तवज्जो मेरे वाल रोंदे हां वेख शरीक वी बुवे ढोले दे बिन मावां दे कावी टुकड़े खो लेंदे नदी नैना चो हिंजू बन के वगदी ए दुनिया सुनली लगदे मावा वाकू पुत दे औगण कौन जरदा है मावा को कौन जगते माफ करदा है रोंदे वेख शरीक वी बुए ढोले दे बिन मावां दे कावी टुकड़े खो लेंदे फटे पुराने कपड़े तन ते पौंदीए फटे पुराने कपड़े तन ते पौंदीए भुखिया रह के लोक पुत्र जांदीए जिन्ना दुध दे के पुत पाले अज पानी नू तरसदियां ने अज जाके वे जिन्ना फटे पुराने कपड़े पा के पुत्रां नू सोने पुआए अज बिस्तरा भी गंदा अज मंजी भी गंदी अज बैड भी गंदा अज कमरा भी गंदा मेरी तकरीर तो बाद जाके बेगम दा बिस्तरा वेखी ते जम्मन वालियां दा वेखी फटे पुराने कपड़े तन ते हंडाउंदीए भुखिया रह के लोक पुत्र जांदीए आज कितने बैठे चलिया तू फकीर बना दिते मापे जड़ी मुंह खुंज के तेनू पाले अज गौली चे कालू पा के बोटी ते आना उत्थे बूहे ते फकीर बैठे दे उत्थे रोटी फड़ाया उन्हां नूं पुछी जिन्हां दे मर जावन मेरे कमली वाले महबूब दी मां मकामे बुआ ते खड़ी है सिजदा मरियम दी मां आंदी अरशां वालिया इहदियां पास्तां तेरे जुम्मे रब्बे इन्नी नजार तूं लगा माफी बदली मुहर्रारन हुण मैं तेरे दरबार च नजर मन्नी ते तेरे हवाले कर दिता है मेरे नबी दी मां सिजदा आमना मकामे बुआ ते खड़िया ने तेरे मेरे कमली वाले सारी उम्र दाई अम्मा रोंदी क्या वे नी मैं मन तेरा नेड़े आवी एदे नाल के जमया वीर भी कोई नहीं पहल भी कोई नहीं लोकां दी
दिया मावा टुरन लगन ते पुता दिया बावा पुता हाथ दे दिया ने ते भरा दे हाथ वेच हाथ दे के जा दिया ने मावा टुरन लगन ते दिया दे हाथ पुत्रा दे हाथ वेच दे दिया ने वे मेरा लाड मुहम्मद वे मेरा प्यार मुहम्मद वे मेरा मक्खन मुहम्मद वे मेरी मलाई मुहम्मद वे मेरा सोन मुहम्मद वे मेरा मान मुहम्मद वे मेरा जिगर मुहम्मद वे मेरी ठंड मुहम्मद वे मेरा दिल मुहम्मद वे मेरा लाड मुहम्मद वे मेरा प्यार मुहम्मद वे सदके वंजा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम वे मेरा सोनिया चला मां सजे वेखदी है अम्मा खबे वेखदी है मेरे मदनी करीम दे अम्मा की वेखदी है वे पुत्रा तेरे नाल रल के जमिया वीर भी कोई नहीं पहल भी कोई नहीं अम्मा क्यों रोनी है लोका दिया मावा टुरन भरा साम लेंदे ने ओ शाला मरन वीर किसे दे तेना होन न मानिया पैना जिस बैन दा वीर ना कोई उसकी दुनिया तो नक्शे खत्म वीर दे मेनू वेला आवे खावन वेख घरानू जदरे लगे मेरिया अखियां लाया छावन ओ डीगर वेले जद कुड़िया अपो अपने वीर खड़ावन बाईया मोई समझ के मैथों अपने वीर लगावन ओ शाला बिछड़न वीर ना कोई उसकी दुनिया तो लेना मेला मेलिया दा यारा बेलिया दा नबी पीर वली इमाम आजादे संग छड़ के ने यारा बेलिया दा मेला मेलिया दा यारा बेलिया दा नबी पीर वली इमाम आजादे संग छड़ के ने एक दिन असा भी मदनी तुर जाना कुंडा मार के ना हवेलियां दा छाड़ी यार आलम तेरा दुनिया ते कम की ओ भी टर गया जिदे दम नाल दम सी एवं हारी सारी नू नहीं सज्जन बनाई दा दिल वाला दुखड़ा नहीं किसे नू सनाई दा अपनिया सोचा वे जी आप मुख जाई दा कमली वाले मबू वंदे मारो दी क्या वे हादी वे मेरे सोने चन्ना एक वरा मां के मैं तेरिया करोड़ मन्ना वे मां शकरे जाए वे दुर्रे यतीमा मेरे कले जेना लग जा उमे अमन इनू बाबे आला प्यार देवी इनू भैन आला प्यार देवी इनू भराव आला प्यार देवी नियाम नजर हौसला कर फरमाया नी उम्मे अमन जरा हौसला किवें करा मावा बाज हनेरे हुंदे ई मावा बाज बच्चे रुल जांदे ई इनू कदां ना लग के रोण ना थवी इनू मां यादां देवी नी उम्मे अमन मावा बाज हनेरे हुंदे ई कमली वाले महबूब मां दे होंठां ते होंठ रखे मां दे गले जन लगे आदी ले पुत्र हवाले रब दे मेले चार दिलां दे उस दिन ईद मुबारक हो सी जिस दिन फेर मिलांगे ले पुत्र हवाले रब दे लंबी पई जुदाई हुण नहीं मिलने दी उम्मीद असानू रोज कयामत आई मेरे नबी आंदे अम्मा काश जिंदा हुंदी वेखदी तेरे पुत्र नू अल्लाह ने कायनात दियां सरदारियां दे दित्तियां ने
ਇਹ ਮੇਰਾ ਰੰਗ ਤਾਂ ਇੰਨਾ ਸਾਫ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਵੀ ਬਹੁਤਾ ਸੋਹਣਾ, 23 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਗਏ, ਸੁੱਖ ਨਸੀਬਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਦੇ ਸੀ, 5 ਭਰਾ 3 ਭੈਣਾਂ, 1 ਦੀਆਂ ਵੀ ਬਾਪ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖੀ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਾਂ ਨਾ ਕਬਰ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ, ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਨੇ ਜੱਗ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਤਰਸਦਾ, ਮਾਂ ਨੇ ਜੰਝ ਨਹੀਂ ਚੜ੍ਹੀ। ਪੁੱਤਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਅਬਦੁੱਲਾ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦਊ, ਮੈਂ ਪੁੱਤਰ ਸ਼ਗਨ ਕਰਾਂਗੀ। ਇੱਥੇ ਚੰਨ ਮਨਵਰ ਸੂਰਤਾਂ ਦਿੰਦੇ ਕਬਰੀ ਪਾ, ਇੱਥੇ ਰੰਨੀਆਂ ਹੁਣ ਸੁਹਾਗਣਾ, ਅਜੇ ਮਨੋ ਨੀ ਲੱਥਾ ਚਾ, ਇੱਥੇ ਗਾਨੇ ਬੰਨਣ ਵਾਲੀਆਂ ਮਾਰਨ ਰੋ ਰੋ ਟਾ, ਇੱਥੇ ਬੰਦੇ ਆ ਪਰਾਉਣਾ, ਤੂੰ ਆਇਆ ਪਰਾਉਣਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾਣ ਪੈਂਦਾ ਏ, ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨਾ ਪੱਕਾ ਡੇਰਾ ਲਾਇਆ, ਇਸ ਦਿਲ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬੜਾ ਸਮਝਾਇਆ, ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਕੁਰਬਾ ਦਫਨਾਇਆ, ਪਰਾਉਣਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਏ, ਪੁੱਛੀ ਉਹਨਾਂ ਮਾਂ ਖੋਲੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਏ, ਤੁਰ ਗਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪਲੇਠੀ ਦਾ ਜਵਾਨ, ਉਹਨਾਂ ਮਾਂ ਵੀ ਦੁੱਖ ਸੀਨੇ ਲਾਇਆ, ਪਰਾਉਣਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਏ, ਇੱਥੇ ਬੰਦੇ ਆ, ਇੱਥੇ ਕਈ ਭਰਾ ਤੋਰ ਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਕਈ ਮਾਪੇ ਤੋਰ ਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਕਈ ਭੈਣਾਂ ਤੋਰ ਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਬੇਲੀ ਤੋਰ ਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਤੋੜ ਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਵੀ ਮੌਤ ਦੀ ਆਗੇ ਹਵਾ ਵਗੀ, ਲੋਕ ਵਸਦੇ ਘਰ ਵੈਰਾਨ ਹੋ ਗਏ, ਖੁੰਝੀਆਂ ਬੈਠਕਾਂ 'ਤੇ ਫੁੱਲੂ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਖਾਲੀ ਬੰਦਿਆਂ ਬਾਜ ਮਕਾਨ ਹੋ ਗਏ, ਜਿੰਨਾ ਬਾਗਾਂ ਦੇ ਗਏ ਨੇ ਟੁਰ ਮਾਲੀ, ਉਹ ਸੁੱਕ ਗਏ ਡਿੰਗਰਾਂ ਵਾਂਗ ਹੋ ਗਏ, ਪੁੱਤਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਹਾਨ ਅੰਦਰ ਗੋਮੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮੋ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਏ, ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਜੇ ਲਫਜ਼ ਪੱਲੇ ਬਣ ਕੇ ਲੈ ਜਾਣਾ, ਮੇਰੀ ਇਹ ਭੈਣੇ ਤੂੰ ਹੀ ਸੁਣ ਲਾਣਾ, ਫਮਲੀ ਵਾਲੇ ਮਹਬੂਬ ਦੀ ਮਾਂ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਈ ਨਾ, ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਲਫਜ਼ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਨੇ, ਬੜਾ ਦਰਦ ਵਾਲਾ ਜੁਮਲਾ ਹੈ ਨਾ, ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਦੀ ਟੰਡੀ ਛਾਂ, ਮੇਰੀ ਜੰਨਤ ਮੇਰੀ ਮਾਂ, ਕੱਲਿਆਂ ਛੱਡ ਕੇ ਟੁਰ ਗਈ ਕਿਉਂ, ਰੁੱਸ ਗਈ ਮੇਰੀ ਮਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਜਾਂਦੀ ਕੋਈ ਥਾਂ, ਤੈਨੂੰ ਲੱਭ ਲੈਂਦਾ ਮੈਂ ਮਾਂ, ਉਹ ਬਿਨ ਮਾਂ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਦਰਦ ਵੰਡਾਉਣਾ ਏ, ਐਵੇਂ ਕੁੰਡਾ ਖੜਕਿਆ ਕਿੰਨੇ ਲਾਉਣਾ ਏ, ਜਾ ਉੱਡ ਜਾ ਤਾਵਾਂ ਐਵੇਂ ਰੌਲਾ ਪਾਉਣਾ, ਟੁਰ ਜਾ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮਾਵਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਮਦਨੀ ਮਾਂ ਦਾ ਵਿਛੋੜਾ ਪੈਣਾ ਏ, ਆਪੇ ਡਿੱਗਣਾ ਆਪੇ ਉੱਠਣਾ ਪੈਣਾ ਏ, ਪੁੱਤ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਬਿਸਮਿਲਲਾ, ਫਿਰ ਸਦਾਵਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਟੁਰ ਜਾ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮਾਵਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਸਭ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਾਸ ਨਵਾਂ ਤੋਂ ਵੱਖ ਕਦੇ ਨਾ ਹੋਏ, ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕਪਨੀ ਪਾਈ ਹੋ ਕੇ ਪਰ ਪਰ ਰੋਏ, ਕੀ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਕੀ ਹੋਇਆ ਹੁਣ ਕਿਸ ਨੂੰ ਦੋਸ਼ ਦਿਆਂ, ਦੱਸ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਾਂਗੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਾਂਗੇ ਤੈਨੂੰ ਮਾਂ, ਦੱਸ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਾਂਗੇ, ਭਰਾ ਕਬਰ ਚਲਾਉਣੇ ਸੌਖੇ ਨੇ, ਭੈਣਾਂ ਕਬਰ ਚਲਾਉਣੀਆਂ ਸੌਖੀਆਂ ਨੇ, ਬੇਲੀ ਕਬਰ ਚਲਾਉਣੇ ਸੌਖੇ ਨੇ, ਪਰ ਜਿੰਨਾ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ ਲੋਰੀਆਂ ਲਈਆਂ ਹੋਣ ਉਸ ਮਾਂ ਨੂੰ ਕਬਰ ਦੀਆਂ ਤੈਨੂੰ ਬੰਦਾ ਜੋ ਉਸ ਬਾਪ ਨੂੰ ਕਬਰ 'ਚ ਲਾ ਕੇ ਸਲੈਪਾਂ ਮੋਦੀਆਂ ਮਾਰ,
तीन मुठा मिट्टी दियां पर लग्या या पुत्र जानदार है या बजानदा ही अम्मा जिने कदी मैनू मिट्टी लगन नहीं दिती अज मैं किवें मुठ भर के पुछो जिन्ना नपे मापे नपने कुछ सौखे भरा कहंदे ने टाइम बदल लो ਪਰਜਾਈਆਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਅਸੀਂ ਤੇਰੀਆਂ ਨੌਕਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਕੁੰਡੇ ਖੋਲਦੀ ਸੀ ਅੱਜ 329 ਦੇ ਕਬਰਸਤਾਨ 'ਚ ਜਾ ਸੁੱਤੀ ਉਦਣ ਫਿਰ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਜਾਂਦਾ ਰੋਂਦੇ ਆ ਵੇਖ ਸ਼ਰੀਕ ਵੀ ਬੂਏ ਢੋ ਲੈਂਦੇ ਬਿਨ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਕਾਮੀ ਟੁਕੜੇ ਆਪਣੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਵਾਲੀ ਥਾਂ ਕੋਈ ਲੈਂਦਾ ਨਹੀਂ ਉਤਲੇ ਮਨੋ ਤੇ ਹਰ ਕੋਈ ਪੁੱਤਰਾ ਕਹਿ ਲੈਂਦੇ ਉਦਣ ਫਿਰ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਨੇ ਲੈ ਸਾਰਾ ਵੰਡਿਆ ਹਰ ਵੀ ਵੰਡ ਲੈ ਖੇਤ ਵੀ ਵੰਡ ਲੈ ਵੰਡ ਲਈ ਹਰ ਥਾਂ ਦੱਸ ਕਿਵੇਂ ਵੰਡਾਂਗੇ ਕਿਵੇਂ ਵੰਡਾਂਗੇ ਤੇਰਾ ਪਿਆਰ ਦੱਸ ਕਿਵੇਂ ਵੰਡਾਂਗੇ ਕਿਵੇਂ ਵੰਡਾਂਗੇ ਤੇਰਾ ਪਿਆਰ ਦੱਸ ਕਿਵੇਂ ਵੰਡਾਂਗੇ ਮਾਂ ਪਿਆਰੀ ਮਾਂ ਕਿਤੇ ਵਿਛੜੇ ਨਾ ਮਰ ਜਾਈਏ ਜਾਂ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਮਮਤਾ ਵਸਦੀ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਂ ਦੱਸੀ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਾਂਗੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਾਂਗੇ ਤੈਨੂੰ ਮਾਂ ਦੱਸੀ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਾਂਗੇ ਭੈਣਾਂ ਵੀ ਰੋਂਦੀਆਂ ਛਮ ਛਮ ਮਾਏ ਵੀਰ ਵੀ ਨੀਰ ਵਗਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੰਗ ਸਾਥ ਸਭ ਦਿਨ ਦਲਾਸਾ ਕੋਈ ਨਾ ਹੌਸਲਾ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹੱਸਦਾ ਵੱਸਦਾ ਵੇੜਾ ਸੀ ਜੋ ਛੱਡ ਗਈ ਕਿਉਂ ਮਾਂ ਦੱਸ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਾਂਗੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਾਂਗੇ ਤੈਨੂੰ ਮਾਂ ਦੱਸ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਾਂਗੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਕਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਜੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੰਦਰ ਕਸ਼ੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਈ ਮਾਪਿਆਂ ਬਾਜ ਲਾਦਾਂ ਕਿਵੇਂ ਪਲਦੀਆਂ ਬੇਟਾ ਭੈਣ ਜੋ ਗੱਲ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਦਰਦ ਵਾਲਾ ਜੁਮਲਾ ਏ ਮਾਪਿਆਂ ਬਾਜ ਜਹਾਨ ਸੁੰਜੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮਾਪਿਆਂ ਬਾਜ ਮਾਮਲੇ ਵਿਗੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਪੁੱਤਰਾ ਜੀ ਜਾ ਕੇ ਮਾਂ ਦਾ ਬਿਸਤਰਾ ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਸੋਹਣੀ ਮੰਜੀ ਡਾਹ ਕੇ ਦਿਆ ਜੇ ਸੋਹਣਾ ਸਰਾਣਾ ਰੱਖ ਕੇ ਦਿਆ ਜੇ ਸੋਹਣੀ ਰਜ਼ਾਈ ਤਲਾਈ ਦਿਆ ਜੇ ਸੋਹਣਾ ਕੰਬਲ ਦਿਆ ਜੇ ਓਏ ਮੇਰੇ ਆ ਸੋਹਣਿਆ ਵੀਰਾ ਵਕੁਰ ਰੱਬ ਰਹਮਹੁਮਾ ਕਮਾ ਰੱਬ ਯਾਨੀ ਸਗੀਰਾ ਉਂਝ ਪਿਆਰ ਕਰੀ ਜਿਵੇਂ ਜੰਮਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਬਚਪਨ 'ਚ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤੇ ਕਿਤੇ ਕੰਬਲ ਸੋਹਣੇ ਕਿਤੇ ਜਰਾਬਾਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਕਿਤੇ ਕੋਟੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਕਿਤੇ ਕੋਟ ਸੋਹਣੇ ਕਿਤੇ ਜਰਸੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਕਿਤੇ ਕੱਪੜੇ ਸੋਹਣੇ ਕਿਤੇ ਜਰਾਬਾਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਕਿਤੇ ਐਨਕਾਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਕਿਤੇ ਗੱਡੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਕਿਤੇ ਐਨਕਾਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਕਿਤੇ ਗੱਡੀਰੇ ਸੋਹਣੇ ਕਿਤੇ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਲਾਟੂ ਸੋਹਣੇ ਕਿਤੇ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਮੋਬਾਈਲ ਸੋਹਣੇ ਉਹ ਜਿੰਨਾ ਤੈਨੂੰ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਵਿਖਾਈਏ ਅੱਜ ਬੁੱਢੇ ਵਾਰੇ ਫਕੀਰ ਨਾ ਕਰੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖੀ ਜਿੰਨਾ ਤੈਨੂੰ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਵਿਖਾਈਏ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਫਕੀਰ ਬਣਾਈ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਮੰਗੇ ਨਾ ਅਤੇ ਉਹ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਪੈਸੇ ਬੰਨ ਫੜਾਉਣੇ ਅੱਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਦਵੋ ਤਾਂ ਕਿ ਫਕੀਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅੱਜ ਵੀ ਇਹ ਹੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਨੌਕਰ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਘਰ ਦੇ ਮਾਲਕ ਕਿਉਂ ਬਾਪ ਕਵੇ ਪੁੱਤਰ ਖੈਰ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾ ਵੀ ਪੈਸੇ ਤੂੰ ਫੜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸਲਾ ਨਾਲ
जेने की करी ते ओ नसला तक नहीं भुल दे नेकी करी है ते ओ पुठियां चाला चली दे असला नाल जे नेकी करिए ते नसला तक नहीं भुल दे असला ना नेकी कीती होवे ते किथे भुल दे बेटा बैठ जो पुत्र सताओ ना सारा जुमला बड़ा दर्द वाला जिनिया खाश कबार मैं दर्द वाली तकरीर तेरे सामने रख रहा जिस नक्शा बना जावा आज जाके बिस्तरा चेक कर लई एवें गल्ला ना करया कर एवें शिकवे ना करया कर किन्ना मापिया दे गिले कर लावे किन्ने मापिया दे शिकवे कर लावे एवें गल्ला ना करया कर एवें शिकवे ना करया कर अल्लाह जानदा जन्नत मां दे कदमा थले बाबा जन्नत दा दरवाजा है आ मैं तेरे सामने नक्शा रखन लगा हजरत मूसा नबी आंदे अल्लाह मैनू जन्नत च मेरा पड़ोसी विखा दे अल्लाह फरमांदे ने मूसा कसाई फट्टे ते गोश्त वेई दे सुबह तो लाके शाम तक वेख्या कहंदे बंदा ते चंगा नहीं लगता शाम नूं आंदे बेलिया मैं तेरे घर मेहमान रहना फैंदा जी चलो चलिए चंगियां चंगियां बोटियां लैदा कर रहा है ओए तू वधियां कटियां मां नूं खवाना है मां ने सारी उम्र तेरियां वधियां कटियां ही खादियां चलिया अज बुढ़े वाले भी वधियां कटियां खवाना अज ते न्यूंदरा भाजी मोड़न का टाइम सी बोलो मापिया का न्यूंदरा मोड़न का टाइम वकुर रब्बे रहमहुमा कमा रब्बा यानी सगीरा ये ते मोड़न का टाइम सी बुढ़े वारे ते वधी कटी तू खांदा उन्हें पहलो मापिया नू खवा फिर आप का पहलो मापिया नू पैसे दे वधे अपने बच्चे ते बीवी नू दे ते तू मापिया नू आना ताडा स्यापा करा या बीवी दा करा या बच्चिया दा करा तू मापिया नू सामना स्यापा समझना है ते चलिया तेरे बिन ते इन्हां नू कोठी भी चंगी नहीं सी लगती वेली भी चंगी नहीं लगती तेरे बिनू तो घर भी चंगा नहीं लगता इन्हों ते तू अज की किया भला क्यों भी जिन्हों वधी कटी रोटी मिले तो फिर शेर यही है ना ज्यों ज्यों बाबा बुढ़ा होवे नौकर सारे करदा सारा टब्बर एहो ही कहंदा बाबा क्यों नहीं मरदा सारी उम्र मैं आटा गुनिया लखां कीते पेड़े गई जवानी मुड़ आया बड़ापा हुण कोई नहीं लगदा नेड़े अज किन्ने घरां दे अंदर वेलियां च बाप समाए ने पिंड दे विच जिदा बाप वेली च मरे उहदा हिरक करना बनदा ही नहीं पंज पुत्र जम्मे होण ते प्यो डंगरां दी राखी करदा मरे ते फिर पुत्रां तों इंज ही बंदा चंगा है वेलियां च समाए ने डंगरां दी राखी समाए ने चलिया तू निक्का ना तेरे मापिया कदी तेन कल्या समाया सी कदी वेली च मंजी डाई सी उत्थे मंजी डाउंदे जिथे उन्हां दी हुंदी सी अज बुढ़ा वारा आया है ते तू इन्हां नूं वेलियां च समाता आ पिंडां च 80% बाबे वेली सौंदे ते नवां सोहणे कमरियां च पुत्र सोहणे कमरे पट पवे सोना जिहड़ा कन्नां नूं खाए उस सोने दा की फायदा है जिहड़े कन्नां नूं खाए इस लाद नूं ते पालिया सी कि बुढ़े वारे दी लाठी बन जाणा फिले मानू रवाया सुने अरश हलाया दिल प्यो दा दखाया उन्हें सोहनी उपाया पढ़ खोल के कुरान कहंदा रब रहमान के गिन भी सुल्तान फरमान वखरा शान सब दी है यार आपो अपनी पर मापिया का शान वखरा वखरा मापिया का शान वखरा जिन्ना तेन बोलना ते चलना सिखाया है फुलावा को जिन्ना तेन गोद खड़ाया है फुलावा को जिन्ना तेन गोद खड़ाया है धुप्पा बिच तेरी ओ छा बन जांदे ने धुप्पा बिच तेरी ओ छा बन जांदे ने धुप्पा बिच तेरी ओ छा बन जांदे ने नेरी विच तेरी ओ दवार बन जांदे ने बारिश विच तेरी ओ छत बन जांदे ने दुख विच तेरे ओ सुख बन जांदे ने गिल विच तेरी ओ सुख बन जांदे ने मक्के ते मदीने वाली थां बन जांदे ने अज मुल नहीं पाया
मंजा बूए अगे डाया राखी डंगरा दी पाया तेनू शर्म न आया वो जिने एमए कराया तेरा जेवर बनाया वो तेनू लाड़ा बनाया तेरा नाज उठाया जिन्हें तेरे इन्ने नखरे उठाए जेवर बनाया लाड़ा बनाया अज तू ओनू डंगरां दी वेली च ते कंड करके लंघना बोलो लंघदे ने कि नहीं ते आ मैं वर्कशॉप ले जावां अज जिन्ने तुहाडे पहन ये मैं यतीम खाने ते लाउना हुंना मैं नहीं रखदा जिहड़े कुत्तों दे देण ते मैं यतीम खाने एक बच्चे नूं पुछिया वर्कशॉप चों भी आ पुत तू इत्थे कम को करना है तेरी उम्र तो पढ़ने वाली मैं करके हाथ चुमिया सिलवटा पईया ते वट पै ते काले हाथ मैं चुमे आंदा मदनी साहब तुसी एडे मशहूर मौलवी ते मेरे गुनाहगार दे हाथ चुमे मैं क्या पुत्र तू गुनाहगार नहीं तू जंती है ते बोल तेरी उम्र ते पढ़न वाली ते तू काम पिया करन फिर बच्चा नहीं रोया यतीमी रो पई आंदा मदनी साहब साडा काम करन वाला कबरां च जा सुत्ता जो काम करने वाला प्यो कबर चले जाए ना 23 साल हो गए ना मेरे बाबे ने दुनिया तो गए अजे तक असी सारे भैन भरा विहे नहीं गए अजे तक मकान मुकम्मल नहीं इस दुनिया च जीन ली ना मापे टुर जन ते सारी उम्र लग जाती है मापिया के काम करने वाले चलिया तेनू तो माप दियाँ कोठियाँ मिल तेनू लवेरियाँ खुरलियाँ मुरबे किले मरले मिल गए तेनू मापिया की कदर मैं कुर्सी दो पड़ दी मैनू पुट कहें इनू पुट कहें।